Welcome back, all you curious minds. We are back with this insightful series of infrastructural marvels. You are surely excited to know आज के एपिसोड में हम कौन सी इंफ्रास्ट्रक्चरल वंडर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं. So without wasting any further time, let's have a look at which marvel awaits us. Located at the south of the centerpiece, Olympic Green is a stunning landmark called Beijing National Stadium. The Beijing National Stadium, situated in Beijing, China, is officially known as the National Stadium. 2008 में हुए ओलंपिक गेम्स इसी स्टेडियम पर होस्ट किए गए थे. उनकी ओपनिंग और क्लोजिंग सेरेमनी, एथलेटिक ट्रैक्स और समर पैरालंपिक्स को पूरी दुनिया में सराहा गया था. इस स्टेडियम के इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से ओलंपिक गेम्स में 4 चांद लग गए. उस वक्त द स्टेडियम वाज द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट स्पेस क्योंकि उसका ग्रॉस वॉल्यूम 3 मिलियन क्यूबिक मीटर्स था. इट वाज देन आल्सो द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट स्टील स्ट्रक्चर विद 26 किलोमीटर ऑफ अनरैप्ड स्टील यूज्ड. इतने इनोवेटिव स्ट्रक्चर के साथ बनाया गया ये स्टेडियम डिजाइन किया है हर्सॉग एंड डिमरॉन, अरब स्पोर्ट, जो चाइना के आर्किटेक्चर, डिजाइन और रिसर्च ग्रुप के मेंबर्स हैं. The stadium has a nickname, the bird's nest, due to the web of twisting steel sections that form the roof. इस स्टेडियम को डिजाइन करते वक्त खास इस बात का ख्याल रखा गया है कि इसके डिजाइन में चाइना के कल्चर के कुछ ग्लिम्सेस भी देखने मिले. तो 91,000 सीट्स की कैपेसिटी के साथ बनाया गया ये स्टेडियम चाइनीज आर्ट और कल्चर की झलकियां भी हमें दिखाता है. The circular shape of the stadium represents heaven, while the adjacent square form of the National Aquatic Center is a reflection of the Chinese symbol for Earth. The stadium is inspired by Chinese-style creased pottery, जो दिखने में तो काफी रैंडम नजर आती है, लेकिन उसके पीछे एडवांस्ड जियोमेट्री की कॉम्प्लेक्स रूल्स इंप्लीमेंट किए गए हैं. इस स्टेडियम के 2 इंडिपेंडेंट स्ट्रक्चर्स हैं, एक रेड कॉन्क्रीट सीटिंग बोल और एक outer steel frame which is placed around it at 50 feet distance. As this was an Olympic venue, many standard regulations had to be implemented. Everything from the width of the track to the size and location of the long and high jump pits needed to satisfy the requirements set out by the International Olympic Committee and the International Amateur Athletics Federation. आर्किटेक्ट्स और इंजीनियर्स को भी नेशनल स्टेडियम कंपनी के रूल्स के अकॉर्डिंग बोल्ड, आउटस्टैंडिंग, वर्ल्ड क्लास स्टेडियम डिजाइन करना था, जो फ्यूचर इवेंट्स के लिए भी उतना ही फीजिबल और ड्यूरेबल हो. इस स्टेडियम के डिजाइन के लिए एक बिडिंग प्रोसेस रखी गई थी, जहां दुनिया की कई सारी डिजाइनिंग फर्म्स अपनी अपनी डिजाइन पिच कर रही थी. इसमें स्विस आर्किटेक्चर फर्म हर्सॉग एंड डिमरॉन का डिजाइन अप्रैल 2003 में अप्रूव किया गया. This design originated from the study of Chinese ceramics and implemented steel beams to hide supports for the retractable roof. यही वजह है कि आज स्टेडियम का अपीयरेंस बिल्कुल बर्ड्स नेस्ट की तरह नजर आता है. लेकिन बाद में ये retractable roofs डिजाइन से एलिमिनेट किए गए, जिससे स्टेडियम का डिजाइन और ज्यादा रिकॉग्नाइजेबल बन जाए. The stadium officially opened on 28 June 2008. Leading Chinese artist Ai Weiwei was the artistic consultant on the project. A series of cantilever truces has been designed to support the roof, shading the seats. नेशनल स्टेडियम को डिजाइन करते वक्त डिजाइनर्स और इंजीनियर्स ने ये इंश्योर किया कि सीट्स कंफर्टेबल हो और ऑडियंस में बैठे हर एक इंसान को स्पेक्टेकुलर और ऑप्टिमम व्यू मिल जाए. इस बात पर भी फोकस किया गया कि स्टेडियम अर्थक्वेक प्रूफ हो, इसीलिए अर्थक्वेक लोड्स को कंसिडर करके ही इसे कंस्ट्रक्ट किया गया है. Currently, a shopping mall and a hotel are planned to be constructed to increase the use of the stadium, क्योंकि अब यहाँ वर्ल्ड वाइड स्पोर्ट्स सेरेमनी होस्ट करने की फ्रीक्वेंसी बढ़ गई है. बीजिंग नेशनल स्टेडियम दुनिया का एक इंफ्रास्ट्रक्चरल मार्वल होने की खास वजह है. इट ऑल्सो सिंबलाइजेस ग्रेट नेचर ऑन द अर्थ. जैसे कि हमने पहले जाना, चाइनीज कल्चर हैज अ ग्रेट इन्फ्लुएंस ऑन दिस आर्किटेक्चर. बियॉन्ड द आइकॉनिक डिजाइन, देयर इज द डीपर इंपॉर्टेंस ऑफ शोइंग द कोएग्जिस्टेंस ऑफ द ओलंपिक गेम्स एंड नेचर हियर. स्टेडियम में एनवायरनमेंट का खास ध्यान रखने के लिए एक ह्यूज ग्रीन स्पेस बनाई गई है, जो एस्थेटिकली भी उतनी ही ब्यूटीफुल है. 2800 एकर्स में स्प्रेड
स्प्रेड हुआ ये नेशनल स्टेडियम एक क्लासिक एग्जाम्पल है कि नेचर को हार्म पहुंचाए बिना इतना सुंदर इंफ्रास्ट्रक्चरल डिजाइन कैसे बनाया जाता है। स्टेडियम के बारे में सारी जानकारी पाने के बाद अब जानते हैं कि ये स्टेडियम क्यों इतनी इंपॉर्टेंस रखता है। ये फैक्ट्स जानकर आप अपने आप इसकी वजह समझ जाएंगे। The stadium has hosted the opening and closing ceremonies, athletic events, and football finals of the 2008 Olympic Games. The stadium also hosted the 2015 World Championships in Athletics. साथ ही 2009 और 2011 के सुपर कोपा इटालियना फाइनल्स भी इसी स्टेडियम पर होस्ट किए गए थे। The stadium hosted the 2009 Race of Champions. इस स्टेडियम में हर तरह के स्पोर्ट्स के लिए फीजिबल कंडीशंस और सूटेबल एनवायरनमेंट पाया जाता है। The Football League Championship match between Birmingham City and Beijing Guoan भी जुलाई 2010 में इसी स्टेडियम पर खेली गई थी। The China Cup match between Manchester City and Arsenal was held in the stadium on 27 July 2012. ये मैच मैनचेस्टर सिटी ने जीता था। स्पोर्ट्स इवेंट के साथ साथ ऐसे स्टेडियम पर एंटरटेनमेंट इवेंट्स होते हुए भी देखने मिले हैं। Jackie Chan was the first artist who held a pop concert at the stadium on 1st May 2009. American Chinese pop star Lee Hom Wong conducted the first solo pop concert at the stadium on 14th April 2012. और भी कई सारे कोरियन पॉप स्टार्स इस स्टेडियम पर लाइव परफॉर्म कर चुके हैं। So friends, this was all about Beijing National Stadium. Hope you got to learn many things today about this exquisite stadium. और interesting infrastructural marvels के बारे में जानने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे Mind Wars YouTube चैनल को and stay tuned. जल्दी से प्ले स्टोर पर जाकर माइंड वॉर्स का नया ऐप डाउनलोड कीजिए। खेलिए बहुत सारे क्विजेस which bridge the gap between studies and your buddies. और पाओ गेम्स खेलते खेलते स्टडी करने का मजा। So what are you waiting for? Download the app now. Hey guys, want to be the first to know of the videos on the Mind Wars YouTube channel? Hit subscribe and click the bell icon. And remember, knowledge increases when you share it. So like, share and tell your friends about the video.